वीडियो के पिछले हिस्से में हमने 4 GB की एक एक्स्ट्रा चिप को लेकर लैपटॉप में इंस्टॉल कर लैपटॉप की कुल रैम को 4 GB से बढ़ाकर 8 GB कर दिया था। वीडियो के इस हिस्से में हम लैपटॉप की हार्ड डिस्क को निकालकर उसकी जगह SSD इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों ये है हमारी हार्ड डिस्क, इसको हम निकाल के ना यहाँ पे SSD फिट करेंगे। SSD हम यहाँ भी फिट कर सकते हैं, लेकिन हमारी प्राइमरी ड्राइव SSD होगी तो हमको यहाँ फिट करना है। यहाँ हम इस सेकेंडरी ड्राइव को लगा देंगे कैडी के थ्रू हार्ड डिस्क को ही। अब इसको निकालते हैं, स्क्रू इसके यहाँ से खोल लेंगे, मैंने पहले से ही खोल रखे हैं, और इसको यहाँ से हल्का सा पुश करेंगे। पुश करके ना और फिर इसको उठा लेंगे। ये निकाल लिया है हार्ड डिस्क, साइड में रख दिया है इधर। और ये है हमारी क्रूशियल की BX500 240 GB हार्ड डिस्क। इसको ओपन करते हैं। ये हमारी हार्ड डिस्क सील एकदम। इसको ओपन करते हैं। ये देखो, ये हमारी हार्ड डिस्क और ये हमारी SSD दोनों सेम साइज़ है। अब हमें क्या करना है, हार्ड डिस्क के साइड के ब्रैकेट्स खोल के ये वाले अब हमें SSD में लगाना है। तो हम ब्रैकेट खोलते हैं। हम इसको यहाँ लगाते हैं। अब यहाँ पे मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर हो तो सबसे बेस्ट रहेगा, अदरवाइज छोटे स्क्रू हैं, गुम होने के डर लगा रहता है। ये हमारे साइड ब्रैकेट्स लग गए हैं। अभी इसको हार्ड डिस्क को SSD को हम फिट करेंगे लैपटॉप में, सेम हार्ड डिस्क की तरह लगा के और धीरे से पुश करेंगे। लाइक दिस। हमारी हार्ड डिस्क लग गई है। अभी ये इसको पैनल लगाएंगे। हमारे स्क्रू यहाँ भी लगाने हैं, अभी नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें फिर से खोलने पड़ेंगे। अब इसमें बैटरी लगा के ऑपरेटिंग सिस्टम नया डालना पड़ेगा। अब हम क्लोनिंग नहीं कर रहे हैं पुरानी हार्ड डिस्क के, नया ऑपरेटिंग सिस्टम डालेंगे।